Hello and assalamu alaikum people. How are you? I hope you're all doing fine. If you're new to my channel, I'm Amna Ishtiyaq, and in today's video I'll be unpackaging some daraz parcels. So these are the products which I won in daraz 1 rupee game. If you don't know, daraz 1 rupee game में होता ही है कि आप कोई भी एक चीज़ बाय करते हो 1 रुपी में और आपके दराज वॉलेट से वो 1 रुपी डिडक्ट हो जाता है एंड यू एंटर इनटू अ लकी ड्रॉ एंड इफ़ योर नेम comes in the lucky draw then you get that specific thing that you've bought for 1 rupee. तो ये मैंने एक हैम्पर परचेज़ किया था जिसमें एक बास्केट थी और उसमें काफ़ी सारी प्रोडक्ट्स थी. So these are all of the products. Okay, in the first parcel we have this hair color Garnier hair color naturals. Let's open the second parcel and see what's inside this one. जो आपको पीछे आवाज़ें सुनाई दे रही हैं, these are my budgies, sorry for that. ओके, ये है इनवॉइस हमारे पास और इसमें है 2 फेस मास्क सेम टाइप्स के. वन इज़ ग्लोइंग एंड अदर वन इज़ रिवाइटलाइजिंग. इनको हम अपने फेस पे लगाएंगे और बहुत हमारा फेस अच्छा हो जाएगा और हम प्यारे हो जाएंगे. ओके, जल्दी से ओपन हो जाओ थर्ड पार्सल. इसमें है जोवन मस्क का बॉडी स्प्रे. ये तो मेरे भाई के पास जाएगा. और इसकी फ्रेग्रेंस भी जो है वो अच्छी थी, काफ़ी मज़े की थी. We also have Jovan Musk perfume and it's wrapped in bubble wrap. और हम इसको ओपन करेंगे. ये बहुत ही मुश्किल से ओपन होने लगा है क्योंकि बहुत ज़्यादा टेप इस पर लगी हुई थी. बबल रैप ओपन. हाँ जी, तो ये अनरैप हो चुका है. इसकी आप पैकेजिंग देख लें, ये कुछ इस तरह से है और इसकी फ्रेग्रेंस भी अच्छी है. अब हम इसको बंद करके रख देंगे साइड पे ताकि हम बाकी पार्सल्स भी ओपन कर सकें. इसको मैं काफ़ी देर से खोलना चाह रही थी कि इसमें क्या हो सकता है इतने बड़े बॉक्स में. और इसमें से ये निकला है लैक्मे का आइकॉनिक काजल. और ये बड़े से डब्बे ने हमें बहुत धोखा दे दिया. मुझे लगा इसमें काफ़ी सारी चीज़ें होंगी लेकिन अच्छा है ये काजल भी. Let's open the fifth parcel and see what's inside this one. अच्छा, तो इसमें है ये फाउंडेशन और ये है रिमेल लंदन की मैच परफेक्शन फाउंडेशन. It also have SPF 20 in it, which is really good, and I'm glad कि मेरे face color और मेरी tone जो है उस color में आई है. And now moving on to the last but not the least parcel, 6th parcel. Let's see what's inside this parcel. और
इसको हम काट रहे हैं और ये बहुत आराम आराम से कट रहा है क्योंकि ये हमारी कैंची से नाराज़ हो गया है। Okay, let's see. Here we have Rimel's lip color and it's in a very cute nude color, very like I like। और ये है Trendsetter shade में and its number is 700। Next we have Scandalized mascara from Rimmel। Okay, so this whole package consists of Rimmel London's products। Okay, so next we have Rimmel London's lip liner pencil and it's in shade Spiced Nude 081। Let's see. Okay, here is another foundation. This one has a matte finish and full coverage. The other foundation have buildable coverage. Next we have this mascara and eyeliner pen in this really cute packaging। ये मुझे बहुत अच्छी लगी थी इसकी पैकेजिंग। और ये है Scandalized Wow Wings mascara and eyeliner pen pineapple apple pen। I have a pen, you have pineapple apple pen। And next we have Rimmel London's lip color और ये है bold shade में the matte factor 810 color। और ये बहुत ही जद्दोजहद के साथ खोला है हमने एक नेल पेंट जिसका कलर भी बहुत मज़े का है। और ये सारी चीज़ें पूरी हो चुकी हैं। मुझे तो ये चीज़ें रिसीव करके बहुत मज़ा आया था। अगर आपको ये वीडियो देख के अच्छी लगी है तो डू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब टू माई चैनल। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।